रात का वक्त, चारों तरफ खामोशी और सिर्फ इन पटरियों की गूंज। यह है एक ट्रेन मैनेजर की नाइट ड्यूटी का सुकून। जंक्शन पर ये लाइट्स और गुजरती हुई ये ट्रेन, रेलवे की दुनिया रात में एक अलग ही खूबसूरती ओढ़ लेती है। ड्यूटी और दिल का रिश्ता, यही है इंडियन वेज। अगर आपको भी नाइट ट्रैवल पसंद है तो एक हार्ट लाइस कमेंट करें।